Hello students, in this video we are discuss about instruction format. Computer perform task on the basis of instruction. Computer vich jide vi koi vi kam hunde hai aur depend karde hai instruction te. The base hi computer da ki hai instruction. Jo aap instruction computer nu devange ode accordingly computer task perform karuga. An instruction in a computer comprises of groups called field. Koi vi instruction jehdi computer de vich hundi hai ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਨੰਬਰ ਆਫ ਫੀਲਡਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਔਰ ਉਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਸ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਬੇਸ ਤੇ ਸੀਪੀਯੂ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵਾਟ ਟੂ ਪਰਫਾਰਮ ਉਹਨੇ ਕੀ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਥੀਸ ਫੀਲਡਸ ਕੰਟੇਨ ਡਿਫਰੈਂਟ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਔਨ ਦਾ ਬੇਸਿਸ ਆਫ ਵਿੱਚ ਏ ਸੀਪੀਯੂ ਡਿਸਾਈਡ ਵਾਟ ਟੂ ਪਰਫਾਰਮ ਮੋਸਟ ਕਾਮਨ ਫੀਲਡਸ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਫਾਰਮੈਟ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੋਡ ਫੀਲਡ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਆਪ ਕੋਡ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਨੇ ਆ ਵਿੱਚ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਟੂ ਬੀ ਪਰਫਾਰਮਡ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਿਹੜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਪਰਫਾਰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਫॉर एग्जांपल ਐਡੀਸ਼ਨ ਤਾਂ ਐਡੀਸ਼ਨ ਫੰਕਸ਼ਨ ਪਰਫਾਰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਆਪ ਕੋਡ ਸਬ ਲਿਆ ਮਤਲਬ ਕਿ ਐਸਯੂਬੀ ਤਾਂ ਸਬਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਪਰਫਾਰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਦਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੋਡ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਪਰਫਾਰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਐਡਰੈਸ ਫੀਲਡ ਐਡਰੈਸ ਫੀਲਡ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵਿਚ ਕੰਟੇਨ ਦਾ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਆਫ ਆਪਰੈਂਡ ਆਪਰੈਂਡ ਦੀ ਕੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਆਪਰੈਂਡ ਕਿੱਥੇ ਸਟੋਰ ਹੈ ਰਜਿਸਟਰ ਦੇ ਸਟੋਰ ਹੈ ਕਿ ਮੈਮਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੋਰ ਹੈ ਦੈਨ ਲਾਸਟ ਆ ਗਿਆ ਮੋਡ ਫੀਲਡ ਮੋਡ ਫੀਲਡ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਵੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਉਸ ਆਪਰੈਂਡ ਨੂੰ ਫਾਊਂਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੋਡ ਫੀਲਡ ਸਪੈਸੀਫਾਈਜ਼ ਦਾ ਵੇ ਦਾ ਆਪਰੈਂਡ ਟੂ ਬੀ ਫਾਊਂਡਡ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਰੈਂਡ ਨੂੰ ਫਾਊਂਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਫਾਰਮੈਟ ਮੈਂ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨੋਂ ਫੀਲਡ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤੇ ਆਪ ਕੋਡ ਵਿੱਚ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਪਰਫਾਰਮਡ ਮੋਡ ਦ ਵੇ ਆਪਰੈਂਡ ਇਜ਼ ਫਾਊਂਡਡ address where the operand is stored then next is the jehdiya instruction hundiyan ki hundiyan different length hundiyan depend upon the number of addresses it contain jinne number of addresses de vich hega us te depend kardi hai di length ta generally cpu de vich three type of instruction hundiyan single accumulator organization general register organization and stack organization सिंगल एकमुलेटर ऑर्गेनाइजेशन है उन्हें जो ऑपरेशन परफॉर्म किए विच हुंदे एक स्पेशल रजिस्टर जिन्हों आपां एकमुलेटर बोलते हैं और जिहड़ी जनरल रजिस्टर ऑर्गेनाइजेशन उहदे विच मल्टीपल रजिस्टर यूज हुंदे है किसी भी इंस्ट्रक्शन कंप्यूट करने लई और जिहड़ी थर्ड ऑर्गेनाइजेशन है स्टैक ऑर्गेनाइजेशन इहदे विच की है सारा फंक्शन जिहड़ा हैगा स्टैक के उपर परफॉर्म हुंदा है बेस ऑन द बेसिस ऑफ स्टैक इस करके क्यों क्योंकि इहदे विच कोई एड्रैस फील्ड नहीं हुंदा In the third organization, the work on the stack basis operation due to which it does not contain any address. क्योंकि stack ता कोई address नहीं होता. Stack दे आपा विच सिर्फ just push pop कर दें, push pop instruction use कर दें, push pop ता means कि आपा stack use कर रहे हैं. तो इन्दे विच आपा कोई जड़ा address नहीं लेंदे. On the basis of number of addresses, instruction are classified as follows. आपा उस बाद अगेन next slide विच कर रहे हैं कि किन्ने तरह की address, किन्ने तरह की instruction होनी है और किस तरह addresses होंगे. सब तो पहला आप एक जी एक्सप्रैशन ले लिया x इक्वल टू ए प्लस बी एंड मल्टीप्लाइड बाय सी प्लस डी इस एक्सप्रैशन आप टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शन सॉल्व करा सब तो पहला आ गई जी जीरो एड्रैस इंस्ट्रक्शन जीरो एड्रैस इंस्ट्रक्शन मीनस जिदे विच कोई एड्रैस नहीं है तो कोई एड्रैस नहीं है मतलब आप स्टैक यूज करा A stack organized computer does not use an address field ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ address ਨਹੀਂ ਫੁੱਲ ਹੁੰਦਾ for the instruction add and multiply ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ addition ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ multiplication ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕੋਈ address ਨਹੀਂ use ਕਰਾਂਗੇ to evaluate arithmetic expression in stack computer first it is converted to reverse polyfix notation ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ post fix notation ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ the name zero address is given because of absence of address field ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ zero address ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ address field ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਉੱਪਰ ਲਿਆ ਸੀ a + b ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਬਾਈ c + d ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜ਼ੀਰੋ ਐਡਰੈਸ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜ਼ੀਰੋ ਐਡਰੈਸ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਸਟੈਕ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਟੈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਹੀ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀਆਂ ਪੁਸ਼ ਔਰ ਪੌਪ ਪੁਸ਼ ਆਪਾਂ ਇਨਸਰਟ ਕਰਨ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੌਪ ਮੀਨਸ ਆਪਾਂ ਡਿਲੀਟ ਕਰਨ ਲਈ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ a + b ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪੁਸ਼ a ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਟਾਪ ਆਫ ਦਾ ਸਟੈਕ ਤੇ a ਆ ਜਾਊਗਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਸ਼ b ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਟਾਪ ਆਫ ਸਟੈਕ ਤੇ b ਆ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਉਹਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਐਡ ਐਡ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੇਰੀਏਬਲ ਲਿਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਐਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਅੰਡਰਸਟੂਡ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਸਟੈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵੇਰੀਏਬਲ ਪਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੇ a + b ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਕਰਿਆ ਪੁਸ਼ c
तो टॉप ऑफ द स्टैक से सी आ गया, फिर पुश डी करिया, उस तो बाद फिर अपना ऐड की कमांड लगाई तो इन्हें की किया सी प्लस बी नू ऐड करता। हुण अपना जिहड़ा स्टैक है उहदे विच अगला एक्सप्रैशन पिया है ए प्लस बी पिया है और सी प्लस डी पिया है। हुण आपां इन्हां दोनों नू मल्टीप्लाई करना है तो आप एम यू एल ऑपकोड यूज कर लिया कि आप मल्टीप्लाई करने हैं तो सी प्लस डी मल्टीप्लाइड बाय ए प्लस बी आजूगा, तो टॉप ऑफ द स्टैक पर की आ जाऊगा दोनों की मल्टीप्लीकेशन आजूगी। हुण आपां जो मल्टीप्लाई किया टॉप ऑफ द स्टैक पर पिया है उन्होंने आप चाहते हैं कि इस किसी आप मैमरी लोकेशन के उपर स्टोर करना है तो आप स्टैक नू खाली करना है तो आप स्टैक दे विचों उन्हें पॉप कर लेंगे, पॉप करके आप एक्स के उपर स्टोर कर लिया। एक्स की है एक मैमरी लोकेशन है तो आप टॉप ऑफ द स्टैक नू एक्स दे विच मूव करता, मीनस कि आप जो टॉप ऑफ द स्टैक पर जो अपना एक्सप्रैशन पिया सी ए प्लस बी मल्टीप्लाइड बाय सी प्लस डी उन्होंने आप मैमरी लोकेशन एक्स के उपर जिहड़ा हैगा स्टोर करता। नैक्सट इज वन एड्रैस इंस्ट्रक्शन। इन वन एड्रैस इंस्ट्रक्शन वी यूज इम्प्लाइड एकमुलेटर फॉर डाटा मैनिपुलेशन। वन ऑपरेंड इज इन एकमुलेटर, एक ऑपरेंड जिहड़ा एकमुलेटर होगा एंड अदर इज इन द रजिस्टर और मैमरी, दूसरा ऑपरेंड जिहड़ा हैगा जां तां रजिस्टर च होगा जां मैमरी दे विच। इम्प्लाइड द मीनिंग की है, इम्प्लाइड मीनस सीपीयू ऑलरेडी नो दैट वन ऑपरेंड इज इन एकमुलेटर। इम्प्लाइड एकमुलेटर आप कहने तो इम्प्लाइड का मीनिंग ही है कि सीपीयू नू अपने आप पता लग जूगा कि एक ऑपरेंड जिहड़ा हैगा एकमुलेटर विच है। सो देयर इज नो नीड टू स्पैसीफाई इट, इहदे च आपां नू इहनू कोई स्पैसीफाई करन दी लोड़ नहीं कि इह एकमुलेटर दे विच है। इहदे च वी आपां सेम उही एग्जाम्पल जिहड़ी हैगी पहलां आपां इवैलुएट कर चुके हाँ जीरो एड्रैस इंस्ट्रक्शन नाल ए प्लस बी मल्टीप्लाइड सी प्लस डी, आपां इह जिहड़ी हैगी है एकमुलेटर दे नाल वन एड्रैस इंस्ट्रक्शन नाल सॉल्व करांगे। आपां इत्थे लिखिया लोड ए, लोड ए का मीनिंग की है कि अंडरस्टूड है कि आप ए नू एकमुलेटर दे विच लोड कर रहे हैं। फिर एड बी मीनस जो एकमुलेटर दे विच कंटेंट आ गए, जो आप ए दे कंटेंट एकमुलेटर दे विच भेजे सी उहदे विच आप बी नू एड कर रहे हैं। दैन स्टोर टी एक टैंपरेरी लोकेशन लै ली, उहदे विच आप एकमुलेटर का डाटा स्टोर करता। उस तों बाद लोड सी मीनस हुण आप एकमुलेटर दे विच सी नू एंटर करवा रहे हैं। दैन एड डी एकमुलेटर दे विच जिहड़े कंटेंट है उहदे विच आप डी एड कर रहे हैं। दैन मल्टीप्लाई टी दे विच तुहाडा टैंपरेरी पहला स्टोर सी ए प्लस बी, तो हुण तुहाडे कोल एकमुलेटर दे विच स्टोर हैगा सी प्लस बी डी, तो आप मल्टीप्लाई टी किया तो इहदा मतलब आप एकमुलेटर दे विच जिहड़े कंटेंट हैगे आ उहनू आप टी मैमरी लोकेशन दे नाल मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो उस तो बाद अपना जो इक्वेशन सॉल्व हो गई ए प्लस बी मल्टीप्लाई सी प्लस डी हो गया, तो आप एक मैमरी लोकेशन के उपर स्टोर कर रहे हैं। तो आप एसी एक्स के पुट करता, एसी मीनस एकमुलेटर के कंटेंट को आप एक्स मैमरी लोकेशन के उपर स्टोर करता। नैक्सट आ जाएगी अपनी टू एड्रैस इंस्ट्रक्शन। टू एड्रैस इंस्ट्रक्शन मीनस ये दो एड्रैसिज हो गए। This is common in commercial computer. Here two addresses can be specified in the instruction. Instruction ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ addresses ਹੋਣਗੇ। Each address field can specify either a processor. ਹਰੇਕ ਜਿਹੜਾ address field ਆ ਉਹ specify ਕਰੂਗਾ ਜਾਂ ਤਾਂ processor register ਨੂੰ ਜਾਂ ਫਿਰ memory word ਨੂੰ। For example ਤੁਹਾਡੀ ਆ instruction ਹੈ add R1, R2 ਦਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਜਿਹੜਾ micro operation ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਪਾਂ R1 plus R2 ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੇ contents ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ add ਕਰਕੇ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ put ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। R1 एंड R2 ਦੇ ਕੰਟੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਐਡ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸੇਮ ਉਹੀ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲਈ ਸੀ x equal to a plus b multiply c plus d, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਟੂ ਐਡਰੈਸ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ ਮੂਵ R1, a, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੋ ਐਡਰੈਸਿਸ ਹੋ ਗਏ, ਆਪਾਂ a ਜਿਹੜੇ ਦੇ ਕੰਟੈਂਟ ਹੈ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਦੈਨ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ ਐਡ R1, b, ਤਾਂ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ b ਦੇ ਕੰਟੈਂਟ, R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ a ਆਇਆ ਸੀਗਾ, a ਦੇ ਕੰਟੈਂਟ ਮੂਵ ਹੋਏ ਸੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜੋ a ਦੇ ਕੰਟੈਂਟ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ b ਨੂੰ ਐਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮਤਲਬ ਮੀਨਸ ਕਿ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਟੈਂਟ ਆਲਰੇਡੀ a ਦੇ ਹੈਗੇ ਹੀ ਆ ਸਟੋਰ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ b ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕਰਤਾ, ਹੁਣ R1 plus b ਹੋ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੂਵ R2 c, ਇੱਕ ਆਪਾਂ R2 ਹੋਰ ਰਜਿਸਟਰ ਲੈ ਲਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ c ਦੇ ਕੰਟੈਂਟ ਮੂਵ ਕਰਤੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਲਿਖਿਆ ਐਡ R2, d, ਮੀਨਸ ਕਿ R2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੰਟੈਂਟ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ d ਨੂੰ ਐਡ ਕਰਤਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ R1 ਸੋਰਸ ਸੀ a plus b, R2 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੋਰ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ c plus d, ਆਪਾਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਲਿਖਤਾ R1, R2, R1 ਤੇ R2 ਦੋਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੰਟੈਂਟ ਸੀ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋ ਕੇ R1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੋਰ ਹੋ ਗਏ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਮੈਮਰੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸਟੋਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਮੂਵ ਜਿਹੜੀ ਇਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੁਬਾਰਾ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ, ਮੂਵ x, r1,
मीनस की आर वन के उपर जो कंटेंट है उन्होंने आपां एक्स मैमरी लोकेशन के उपर स्टोर करता और आर वन के विच केड़े कंटेंट स्टोर सी ए प्लस बी मल्टीप्लाई बाय सी प्लस डी। लास्ट इज थ्री एड्रैस इंस्ट्रक्शन। मैमरी एड्रैसिज फॉर द टू ऑपरेंट्स एंड वन डेस्टिनेशन नीड टू बी स्पेसीफाइड। जिहड़ा थ्री एड्रैस इंस्ट्रक्शन है ये थ्री एड्रैसिज हो सकते हैं, एक दो ऑपरेंट होंगे जिनके उपर आप इंस्ट्रक्शन है जो ऑपरेशन परफॉर्म करांगे और एक थोड़ा डेस्टिनेशन रजिस्टर होएगा जिद आप डाटा स्टोर करांगे। इट इज़ ऑलसो कॉल्ड जनरल रजिस्टर ऑर्गनाइजेशन, इन आप जनरल रजिस्टर ऑर्गनाइजेशन भी कह दें। थोड़ी इंस्ट्रक्शन है एड आर वन कॉमा आर टू कॉमा आर थ्री। हूँ आप दो रजिस्टर नहीं ले, दो रजिस्टर की जगह आप तीन रजिस्टर ले ले, आप आर वन ते आर टू के कंटेंट ऐड करके आर वन दे विच स्टोर करते। पहले आप टू एड्रैस विच लै रहे सी आर वन ते आर टू के कंटेंट ऐड करके आर वन च ही स्टोर करते सी, पर हुण आपां की कीता थ्री रजिस्टर्स लै ले ऐड आर वन कॉमा आर टू कॉमा आर थ्री, मीनस की आर टू प्लस आर थ्री के कंटेंट्स नूं आपां ऐड करके आर वन दे विच स्टोर करता। सेम उही जिहड़े एक्सप्रैशन है नूं आपां थ्री एड्रैस नाल वी सॉल्व कर रहे हैं, एक्स इक्वल टू ए प्लस बी मल्टीप्लाई बाय सी प्लस डी। इहदे देखो इंस्ट्रक्शन का साइज जिहड़ा हैगा इनक्रीज हो गया, बट नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन जिहड़ियां हैगियां देखो सिर्फ थ्री रह गईआं। इहदे च आपां लिखिआ ऐड आर वन कॉमा ए कॉमा बी, मीनस ए ते बी नूं ऐड जिहड़ा ऐड करके आर वन स्टोर किया जाए, तो सी ते डी नूं जिहड़ा ऐड करके आर टू दे विच स्टोर किया जाए। उस तों बाद लिखता मल्टीप्लाई एक्स कॉमा आर वन कॉमा आर टू, आर वन ते आर टू नूं मल्टीप्लाई करके आप डायरैक्टली ही एक्स के उपर स्टोर करता, क्योंकि थ्री एड्रैस इंस्ट्रक्शन है, अपन इंस्ट्रक्शन के विच थ्री जिहड़े एड्रैस लिख सकते सी, इस करके आप लिखता मल्टीप्लाई एक्स आर वन कॉमा आर टू, आर वन के उपर जिहड़ा ए प्लस बी स्टोर सी, आर टू के उपर सी प्लस डी स्टोर सी, ते आर वन ते आर टू दोनों नूं आप मल्टीप्लाई करके एक्स के उपर आप स्टोर करता। थैंक्स for watching this video।